1. हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं संतोष कुमार। आज हम बात करेंगे पेन ड्राइव एंड मेमोरी कार्ड जो करप्टेड हो जाता है उन्हें रिपेयर करने के बारे में। तो सबसे पहले हम स्टार्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ CMD टाइप करेंगे। CMD का आपको प्रोग्राम दिखाएगा, आप उस पर राइट बटन क्लिक करेंगे। रन एज एडमिनिस्टर, यस। एडमिनिस्टर कमांड मिल जाएगा और जो आपका पेन ड्राइव खराब है उसे सिस्टम लगाया और यहाँ टाइप करें डिस्कार्ड एंटर। इसके बाद लिस्ट डिस्क एंटर। यहाँ ध्यान देने की बात है, यहाँ डिस्क 0 दिखा रहा है जो 232 GB आपका सिस्टम का हार्ड डिस्क है और डिस्क 1 जो आपका पेन ड्राइव है। तो यहाँ हम करेंगे सिलेक्ट डिस्क 1, LECT सिलेक्ट डिस्क 1 एंटर। डिस्क 1 इज नाउ द सिलेक्टेड डिस्क। आपका सिलेक्ट डिस्क हो चुका है, सिलेक्ट आपका डिस्क 1 सिलेक्ट हो चुका है। उसके बाद टाइप करेंगे क्लीन, क्लीन एंटर। दिस वाज सक्सेसफुल इन द क्लीनिंग द डिस्क। डाटा इरेज हो जाएगा। अब हम क्रिएट पार्टीशन प्रायोरी बनाएंगे। क्रिएट पार्टीशन PRIMAR एंटर। दिस पार्ट सक्सेस द क्रिएटिंग द पार्टीशन। अब हम फॉर्मेट करेंगे, FORMAT फॉर्मेट बराबर FX स्पेस NTFS स्पेस क्विक एंटर। अभी फॉर्मेट हो रहा है, 0% कम्प्लीटेड है। 15-20 सेकेंड में 100% कम्प्लीट हो जाएगा। वेट करें। वेट करें। डिस 100% कम्प्लीट दिखा रहा है, ये आपका फॉर्मेट हो चुका है। अब यहाँ हम एक्टिव करेंगे, ACTIV एक्टिव, और यहाँ एग्जिट करेंगे, एग्जिट। अब आपका एक्टिव हो चुका है और देखते हैं फॉर्मेट हुआ कि। ये देखिए फॉर्मेट हो चुका है, खाली है पेन ड्राइव और इसे हम क्लोज कर देते हैं। कई बार मैं आपको और बताता हूँ, कंप्यूटर पर जाएंगे, राइट बटन क्लिक करेंगे माउस का और मैनेज पे जाएंगे। सिस्टम थोड़ा स्लो हो गया। खुल चुका है। डिस्क मैनेजमेंट पे जाएंगे,
और यहाँ डिस्क 0 इसमें सी ड्राइव, डी ड्राइव, वी ड्राइव, एफ ड्राइव आपका सिस्टम का हार्ड डिस्क का दिखा रहा है। यहाँ हम डिस्क 1 15 GB पेन ड्राइव का, ये पेन ड्राइव भी ठीक है, बट खराब रहेगा तो यहाँ कुछ शो नहीं करेगा। यहाँ पे आपका 0 पार्टीशन या कुछ पार्टी दूसरा कुछ भी करेगा शो करेगा। हम क्लिक करेंगे, यहाँ फॉर्मेट पे जाएंगे, यस करेंगे, ओके करेंगे, ओके करेंगे और मीटिंग यहाँ लिखा हुआ आ रहा है, वेट करें। फॉर्मेट रेडी हो जाएगा। थोड़ा टाइम लगेगा। देखिए एक्टिव प्राइमरी पार्टीशन शो कर रहा है, यानी कि फॉर्मेट हो चुका है। तो आप यहाँ से भी फॉर्मेट कर सकते हैं। तो हम देख लेते हैं, तो देखिए फॉर्मेट है, कुछ भी फोल्डर में नहीं है, फॉर्मेट हो चुका है। तो आप यहाँ से ये दोनों तरह से आप खराब जो आपका मेमोरी कार्ड पेन ड्राइव हो जाता है, उसे आप रिपेयर कर सकते हैं, ठीक कर सकते हैं। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।